आज हवा में एक रूहानियत है, मानो इतर की खुशबू मेरे लिए तोहफे में लाई हो और उसके कासिद मेरे दिल से कह रहे हों, ये वक्त तेरा है। जैसे खूबसूरत नज़्म चल रही हो दरिया के पास, आशिक आशना की जुस्तजू में अपनी बेबसी झलका रहा हो, चांद उसके मन की रंजिश को समझकर कह रहा हो, ये मंजर तेरा है। पत्तों की सरसराहट आज कुछ तेज़ है, एक नए फितूर ने आज जन्म लिया है। कायनात भी उस उन्स को अपने कहर से आज फना नहीं कर सकती। इस वस्ल का इख्तिहार ही कुछ ऐसा है, जैसे पूरा जहां आज पासबां बन के कह रहा हो, ये इश्क तेरा है, सिर्फ तेरा। लोग अक्सर कहते हैं कि खुदगर्जी एक बहुत गलत चीज़ है, लेकिन मैं मानती हूँ कि कभी कभार खुदगर्ज होना अपने लिए बहुत ज़रूरी होता है, और ऐसा मुझे मेरे बहुत करीबी दोस्त ने बताया। मैं खुदगर्ज हूँ, ना कारोबारे उल्फत करता हूँ, ना गमजदों पर हंसता हूँ, ना इस जिस्म को कफ़स में रखता हूँ, ना झूठ का मलबूस पहनता हूँ, ना गिले शिकवे रखता हूँ, मैं खुदगर्ज हूँ। इज्जत उन्हें देता हूँ जो इसके लायक हैं, जाने वाले को दरवाजे तक खुद छोड़ आता हूँ, इस भागती जिंदगी में कुछ देर अकेले बैठता हूँ, बात जब खुशी की आती है तो थोड़ा बेशर्म भी हूँ, मैं खुदगर्ज हूँ। जीने के जज्बे को सलाम करता हूँ, अज़ियत में लज्जत ढूँढता हूँ, अय्यारी भी करता हूँ, फरेबी भी करता हूँ, कभी दो कश से जिस्म को ज़िंदगी फूंकता हूँ, मैं खुदगर्ज हूँ। जिंदा लाशों के बीच जिंदा दिली दिखाता हूँ, खुद पर गुरूर करता हूँ, दोस्ती के लिए झुक भी जाता हूँ, मैं खुदगर्ज हूँ। मसले को सुलझाने में समझदारी समझता हूँ, हंसता ज़्यादा और रोता कम हूँ, ना अपने दुख की नीलामी करता हूँ, ना हमदर्दी देता हूँ, ना हमदर्दी लेता हूँ, हाँ मैं खुशनसीब खुदगर्ज हूँ। और मेरी आखिरी, एक शाम भी कुछ अजीब थी, बैठे बैठे न जाने कहाँ से कुछ ख्याल आए, मैं उनके साथ चलने लगी, खोले अपनी बाहें, तभी एक चेहरा नज़र आया, पूरा तो दिखा नहीं लेकिन लगा जैसे हो एक साया, नज़रों से नज़रें मिली तो दिलों ने बातें शुरू कर दी, मुंह से एक लफ्ज़ ना निकला और गर्मी में न जाने कहाँ से लगने लगी सर्दी, लगा वापस एक पुराने घर में आ गई, बहुत कुछ बदल गया है, जहाँ हंसने की आवाज़ें थी वहाँ अब चुपता सन्नाटा है, जहाँ वक्त कम पड़ जाता था लेकिन बातें ख़त्म नहीं होती थी, वहाँ अब खुद से बात कर दिल खुद को बहलाता है, जहाँ तकरार तो थी मगर प्यार भी था, जहाँ सिर्फ लफ्ज़ों का मगर जज्बातों का व्यापार न था, जहाँ आंसू तो थे मगर एतबार भी था, जहाँ कश्मकश थी मगर इनकार न था, वहाँ अब अंधेरा है और न ही किसी का बसेरा है। वो साया मुझे देखकर कुछ हंसा, शायद मेरी आँखों में उसे उसका बचपन दिखा हो, जैसे वो आवाज़ें उसे भी आई, जैसे किसी ने दिल में सुई है चुबाई, तभी एक आवाज़ आई और मैं अतीत को वापस पीछे छोड़ आई, शायद वापस कभी मुलाकात होगी लेकिन ताल्लुकात फिर भी नहीं होंगे, कहना होगा बहुत कुछ लेकिन अल्फाज फिर भी नहीं होंगे। शुक्रिया।